सो वेलकम बैक टू गेमर शो गाइस। आज हम लोग खेलने जा रहे हैं जॉनीज टारगेट। और अभी भाई मैं एमिरेट्स का दूसरा वर्जन है देखने। इसमें हमने लोगों को मारने। ओ दोनों गए, डबल गए। ओपी अबे पहले में खड़ा है मारने के लिए। लेट्स गो। सारे मर गए। एंड बस तो कोई नहीं है। डबल किल, लेट्स गो। जीत गया, लेट्स गो। नो नेवर। और अभी स्टार्ट करते हैं, लेट्स गो। अरे वेरी इजी हेडशॉट। ओके मुझे बंदा दिख रहा है, मुझे पता था। सारे मारे। सारे मारे, लेट्स गो। ओके वेट। अच्छा अब तो मैं भाई अबे अबे भाई तो अबे हेलो अबे ये हो क्या रे किसी में से। अबे कम से कम इसको तो छोड़ दे, इसने क्या किया है, बिगाड़ा है। ये भी उड़ गया बेचारा। भाई खत्म होगा ऐड। ये पता नहीं कैसे कैसे ऐड आती है। इस बंदे के शक्ल को क्या हुआ है। चलो स्टार्ट करते हैं। डबल किल है भी सबको मार दिया। लेट्स गो। सबको मार दिया, लेट्स गो। ओके ओ क्या क्या ठीक है। अच्छा पहले में गया। सब गए। वेरी इजी था। Let's go. Okay. Yes. 300. Alright. I'll take that. Okay. ठीक है समझ गया, ठीक है समझ गया समझ गया।
very easy. Oh, what is that shot? Okay. वो पागल ओके सब मर गए ना दोनों गए खत्म लेट्स गो जीते जीते भाई ये करना चाहिए ओके ये क्या नो थैंक्स बक सारे मर दो oh let's go and जीते भाई जीतेगा बस पैसे के ऊपर भाई मैं शॉट कर ले सकता हूँ पर नहीं मुझे अरे इसमें क्या है बस सिर्फ 2 गन है और पैसा नहीं पता है क्या चलो मुझे क्या नहीं ये क्या है हाँ ये क्या है वैसे अच्छा इसमें सारी लड़की गोली मार अबे सारे बकरे में बदल ही बनी और गाइस मुझे पता है मैं बहुत दिनों के बाद वीडियो बना रहा हूँ और ईद बहुत करीब हो गया बात सही है और मेरे बहुत सारे पैसे खर्च हो गए माशाल्लाह से थैंक यू सो मच चाहे फ्री नहीं वे ठीक है इसमें ऐसा क्या था इससे ही मार दूंगा सारों को बक दे दो गोली मार दूंगा मारो गोली मारो सबकी बैड बुझा दूंगा फाड़ दिया सबका काम तमाम गोल मुझे नहीं चाहिए कुछ हाँ? चलो ये समझ गया चलो ठीक है समझ गया ना भाई ये गन ले मैं कौन बदमाशी करेगा गोली मार दूंगा गोली मार
गोली पड़ गई। मुझे पता है इधर कोई है, बेचारा उड़ गया। क्या है भाई? खत्म। ओहो वेरी गुड, बॉस के पास जाऊंगा मैं। चल ठीक है, दिया समझ गया। अबे भाई मसला क्या है, मैं नहीं खरीद रहा कुछ। चला ये पूरी जगह फट गई। भाग। बाय बाय टाटा। गया खत्म। पड़े पुंग। गोली पड़ जानते, पता नहीं मैं बोल क्या रहा हूँ। अभी मैं फुल लेवल स्पीड करने वाला हूँ। चलो लेट्स गो, ये लास्ट है। 3 2 1 गो। गोली गोली मार दूंगा सबकी बैंड बजानी नहीं है। ये गया। सबको गोली मार दिया। जीतेगा। सो गाइस आज के लिए इतनी वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो जल्द से जाकर लाइक और सब्सक्राइब करो। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड